तो पहले 87 में बाढ़ नहीं आई रही हो, जिसके कारण तो कहानी दे वोटर लिस्ट रहते हैं गरीबा के घर में तो सब नहीं रहते, अरे घर पर तो वोटर लिस्ट कितना रहता है, तो नकल निकाला कलेक्टरेट में गया, 4 दिन आया गुवाहाटी से यहाँ 4 दिन गया, सब नकल निकालने के लिए वकील मोहर्री के पीछे गया, कई हजार रुपया ठगा दिया, तो वो कागज मिला, एक बाप के नाम था, एक दादा के नाम था, तो वोटर लिस्ट लेके गया आसाम, कहा इसको नहीं मानेंगे, थोड़ा बाप दादा के नाम से अगर खतियान है, चाहे केवाड़ा है तलू वाला, मोदी जी के सरकार का ये दूसरा बार है, पहली बार सरकार ने इसके मंत्री थे रविशंकर प्रसाद जो पटना से है, अग्नि मंत्री है, उसने एक ज्ञान दिया था